नमस्कार दोस्तों, आज मैं जिस जगह पे जाने वाली हूँ उस जगह का नाम बटुक भैरव है। माना जाता है कि एक आपद नाम का राक्षस था जिसे सिर्फ 5 साल का बच्चा ही मार सकता था। तो उसका वध करने के लिए शिवजी ने एक 5 साल के बच्चे का रूप धारण किया था जिसका नाम बटुक भैरव है। और इनको आनंद भैरव भी बोला जाता है क्योंकि ये जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। वैसे इनका वाहन कुत्ता है और ये शमशान में रहते हैं, लेकिन बटुक भैरव की अगर हम पे कृपा हो जाए तो आपको सुरक्षा के साथ साथ ये बहुत ज़्यादा जीवन में प्रसन्नता, सुख और समृद्धि देते हैं। तो चलिए आज शुरू करते हैं अपनी वीडियो बनाना और लेते हैं बाबा जी के दर्शन। तो ये मेन एंट्रेंस है। पता नहीं मेरा हाथ वहाँ तक जाएगा कि नहीं। यहाँ भोग प्रसाद बनता है। यहाँ की ऊर्जा कितनी स्ट्रॉन्ग है। तो यहाँ आहुति दी जाती है। ये श्वान है, ये अपने आप यहाँ से निकले थे। जय हो बाबा। सेव्यमान पावनांघ्रि पंकजं व्यालयज्ञसूत्रमिन्दुशेखरं कृपाकरं नारदादि योगी वृन्दवन्दितं दिगम्बरं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे। भानुकोटिभास्वरं भवाब्धितारकं परं नीलकण्ठमीप्सितार्थदायकं त्रिलोचनं कालकालमम्बुजाशमक्षशूलमक्षरं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे। ये छोटा सा शिवलिंग है, शिव पार्वती को साथ बांध रखा है। गाइस ये देखिए यहाँ पे कैसे कितने क्यूट में पैरट मेरा फेवरेट बर्ड है। तो यहाँ पे तोते गिलहरी सब खाना खा रहे थे, भोजन ग्रहण कर रहे थे। तो यस गाइस, दैट्स इट फॉर द टुडेज़ वीडियो। आई होप आपको यहाँ पे बहुत ही आनंद महसूस हुआ हो, क्योंकि मुझे तो यहाँ पे बहुत ही अच्छी ऊर्जा का आभास हुआ। तो मैं इस लोकेशन का नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगी, आप ज़रूर यहाँ पे विज़िट करना और आपको खुद यहाँ पे आके इतना अच्छा फील होगा। धन्यवाद।